एक हैबिट है जो लोग पब्लिक प्लेस में पोलाइटनेस मेंटेन करने के लिए करता है, लेकिन दिस कैन इवन कॉज लाइफ थ्रेटनिंग इंजरीज टू योर हेल्थ। 1 सेकंड की गलती की वजह से आपका ब्लड वेसल फट सकता है, आपकी ईयर ड्रम हमेशा के लिए डैमेज हो सकता है, इससे इवन रिब फ्रैक्चर तक देखे गए हैं। द हैबिट इज सप्रेसिंग और होल्डिंग ऑन योर स्नीज। आपको लगता है यू आर जस्ट बीइंग पोलाइट, नाक मुंह बंद करके यू आर स्नीजिंग। It causes intense pressure in your internal organs, like in your sinuses, your eyes, your eardrums, and it can even cause brain aneurysm. So do not hold back your sneeze. Let it out. Share and follow for more.